السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم نے سورة الحجر سے شروع کرنا ہے. یہ سورت جس کا تعارف میں نے آپ کے سامنے کھول رکھا ہے، یہ مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی تھی. اس سورہ مبارکہ میں آپ کو پہلی مرتبہ علی اعلان تبلیغ کا حکم دیا گیا. سورت کے شروع میں حقیقت بیان فرمائی گئی کہ یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی ہے، اور جو لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں ایک وقت آئے گا کہ وہ تمنا کریں گے کاش کہ وہ اسلام لے آتے. یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ کبھی مجنون کہتے، کبھی کاہن کہتے، تو ان باتوں کی تردید کی گئی اور کہانت کی بھی حقیقت کو بیان کیا گیا. پھر بتایا گیا کہ ان لوگوں کے کفر کی اثر وجہ ان کا تکبر تھا، اور تکبر کی جو کہانی ہے، تکبر کی جو اصل ہے وہ ابلیس کے ساتھ جا کر ملتی ہے، تو اس لیے ابلیس کا تذکرہ بھی آیا. کفار کی عبرت کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام کے واقعات مختصر طور پر بیان کیے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کو تسلی دی گئی ہے کہ ان کافروں کی ہٹ درمی کی وجہ سے یہ نہ سمجھیں کہ ان کی محنت بیکار جا رہی ہے، کوئی فائدہ نہیں نکل رہا. ان کا ذمہ صرف اتنا ہے کہ وہ مؤثر انداز میں تبلیغ کریں، نتائج کی ذمہ داری ان پر نہیں. سورت کا نام قوم سمود کی بستیوں کے نام پر رکھا گیا جو ہجر کہلاتی تھی. اب آ جائیے سورت کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، اس سورت کی ابتدا حروف مقطعات کے ساتھ ہے جن کے حقیقی معنی صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. تلک آیات الکتاب، یہ کتاب کی آیتیں ہیں. وہ قرآن مبین، اور واضح قرآن ہے، روشن قرآن ہے. ربما یود الذین کفروا، ایک وقت آئے گا یودو کہ چاہیں گے الذین کفروا کافر لوگ، لو کاش کانو مسلمین، وہ مسلمان ہوتے. ذر ہم، اے پیغمبر انہیں ذر، ذر کا معنی چھوڑ دیجئے، انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیجئے. یاکلو کھائیں، ویتمتعو مزے اڑائیں. ویلہیہم العمل، یلہیہم کہ غفلت میں ڈالے رکھیں ان کو، العمل جھوٹی امیدیں، خیالی امیدیں ان کو غفلت میں ڈالے رکھیں. فسوف یعلمون، ان قریب انہیں پتہ چل جائے گا. وما اہلکنا، ہم نے نہیں ہلاک کیا، من قریتن کسی بھی بستی کو، اللہ مگر ولہا اس بستی کے لیے کتاب معلوم، ایک معین وقت لکھا ہوا تھا. کتاب معنی مکتوب، لکھا ہوا تھا، معلوم ایک متعین وقت لکھا ہوا تھا، اسی وقت کے اوپر جا کر ان کو ہلاک کیا گیا اللہ کے ہاں جو طے تھا. ما تسبقو من امتن اجلہا وما یستاخر، ما تسبقو، نہیں آگے بڑھتی من امتن، کوئی امت، کوئی قوم، اجلہا اپنے مقررہ وقت سے. وما یستاخرون، اور نہ ہی اس سے مؤخر ہو سکتی ہے، نہ اپنے وقت سے پہلے ہلاک ہوتی ہے نہ وقت کے بعد. وقالو، یہ کافر لوگ کہتے ہیں، یا ایو الذی، اے وہ شخص، نزلہ، نازل کیا گیا، علیہ، جس پر، الذکر، ذکر یعنی نصیحت، قرآن، انکا، بے شک آپ، لمجنون، آپ مجنون ہیں، یعنی نعوذ باللہ کافر آپ علیہ السلام کو یوں کہتے. لو ما تأتینا بالملائکہ، لو ما تأتینا، لو ما تأتینا، لو ما کا معنی کیوں نہیں، تأتینا آتے ہمارے پاس، تم لاتے، بالملائکہ، تھی تأتی کا معنی تو آنا ہے، جب بالملائکہ میں با لگا تو اس کا معنی ہو گیا لانا. لو ما تأتینا، تم ہمارے پاس کیوں نہیں لاتے، بالملائکہ، تھی فرشتے، ان کنتا، اگر آپ ہیں، من الصادقین، سچوں میں سے، یعنی وہی باتیں جو کفار معجزات کا مطالبہ کیا کرتے تھے، انہی میں سے ایک بات. ما ننزل الملائکۃ الا بالحق، اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں کہا کہ ہم فرشتے بھیجتے ہیں، لیکن فرشتوں کو ہم ایک مقصد کے تحت بھیجتے ہیں، اور وہ مقصد ہوتا ہے جب فرشتے عذاب لے کر آتے ہیں. چنانچہ یہاں پر لوط علیہ السلام کی قوم کے پاس فرشتے عذاب لے کر آئیں گے، اس کا تذکرہ آئے گا اس سورہ میں.
मानो नज़िल मलाइकता, हम फरिश्तों को नाजिल नहीं करते इल्ला बिलहक की मगर एक मकसद के तहत। वमा कानू, ऐसी सूरत में मा कानू वो लोग इज़न इस सूरत में मुनजरीन, मुनजर ये मजहूल का लफ्ज है, मफूल मफूल है मुनजर, इसका माना एक मोहलत दिए हुए। वमा कानू इज़न मुनजरीन, उस सूरत में उन्हें मोहलत ही दी जाएगी, यानी जब अजाब आएगा, जब फरिश्ते नाजिल होते हैं तो फिर वो अजाब लेकर आते हैं, जब अजाब का फैसला हो जाता है तो फिर मोहलत नहीं दी जाती। इन्ना बेशक, नहनु हम नहीं, नजल ना नाजिल किया है, अज़िक्रा नसीहत को, कुरान करीम को हमने ही नाजिल किया है। वह इन्ना और हम ही लहू इसके लहाफिज़ून, हिफाजत करने वाले। वलकद अरसलना मिन कब्ल का फी शिजा अवली, वलकद अरसलना और हमने भेजे बुराद रसूल, कई रसूल भेजे मिन कब्ल का आपसे पहले, फी शिजा अवली, शिया का माना गिरोह, शियातुन की जमा, अलवलीन पहले कई गिरोहों में हमने कई रसूल भेजे आपसे पहले। वो माया अतीहिन, नहीं आया कोई उनके पास में रसूल, इन रसूल इल्ला मगर, कानू भी ये लोग उस रसूल का मजाक उड़ाया करते थे। जो रसूल भी हमने भेजा, जो रसूल भी इनके पास आया, इन्होंने उसका मजाक उड़ाया। कजालिका, इसी तरह, नस्लुकुहू, हम डालते हैं, चलाते हैं, दाखिल करते हैं इस बात को, फी कुलूबिल मुजरिमीन, मुजरिमों के दिल में। ये नीचे दो नंबर हाशिए में वजाहत आ रही है कि ये बात से मुराद कुरान करीम भी हो सकता है, यानी कुरान करीम इनके दिलों में दाखिल तो होता है, लेकिन इनके मुजरिमाना तर्ज अमल की वजह से वो उन्हें ईमान की दौलत नहीं बख्शता। ये एक राय लिखी है और यही राय ज्यादा राजे है। ला यूमिनून अभी, ये इस पर ईमान नहीं लाते। वक़द खलत, जबकि गुजर चुकी है, सुन्ना, सुन्ना का माना तरीका, अलवलीन पहलों का, यानी पहलों का यही तरीका पीछे भी गुजर चुका, पहले इसी तरीके पर चल रहे हैं कि उनके पास नसीहत आती है और वो ईमान नहीं लाते, तो ये भी पहलों के तरीकों पर चल रहे हैं कि इनके पास नसीहत आई और ये ईमान नहीं ला रहे। वलो फताना, ये मौजजात मांगते हैं अगर हम इनके मौजजात पूरे कर दें, यहाँ तक के लो फताहना, अगर हम खोल दें, अलैहिम इन पर, बाबम मिन समाई, आसमान की तरफ एक दरवाजा, फजल्लू फी अरजून, जल्लू का माना यहाँ पर है कि ये लोग ये काम करने लगे, जल्लू फी अरजून, या अरजून का माना ऊपर चढ़ना, और वो उस दरवाजे की तरफ, आसमान की तरफ चढ़ने लगे, यानी इतना वादे मुजजा आ जाए। लकालू, ये तब भी कहेंगे, इन्नमा सुक्किरत अबसारुना, सुक्किरा का माना ही होता है जादू कर देना, नशा दे देना, सुक्किरत अबसारुना, हमारी नजरबंदी कर देगी, हमारी आंखों पे जादू कर दिया गया। बल नहनु, बल्कि कौमुन, हम थे, हम ऐसी कौम थे, मसूरुन, जिस पे जादू कर दिया गया हो, यानी सिर्फ हमारी नजरबंदी नहीं की गई बल्कि हमारे पूरे वजूद पे जादू कर दिया गया, उस जादू के असर की वजह से हम ऊपर की तरफ चढ़ रहे थे, वरना उसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। मुराद ये है कि अगर इतना वादे मौजूदा भी आ जाए, ये तब भी उसका इनकार कर देंगे। वलकद जालना फी समाई बुरूजा, हमने आसमान में बुरूज बनाए, बुरूज से मुराद सितारे भी होते हैं, सितारों की गुजरगाहें भी। वज़य्यन्नाहा, और इस आसमान को हमने खूबसूरत बनाया, लिन्नाज़रीन, देखने वालों के लिए। हाफिज ना, अब यहाँ से कहानत की हकीकत को बयान किया जा रहा है कि ये कहते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह पैगम्बर काहिन है, तो कहानत को कोई हकीकत नहीं रखती, कहानत की हकीकत को बयान किया जा रहा है। दर हकीकत दीन इस्लाम से पहले शयातीन आसमान के करीब जाकर फरिश्तों की बातें चोरी छुपे सुन लिया करते थे, कोई बात कान में पड़ जाती उसमें कई झूठ मिलाकर लाकर काहिनों को बता देते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ अल्लाह ताला ने शयातीन का यह ऊपर का रास्ता बंद कर दिया और वहां पर निगरान फरिश्ते मुकर्रर कर दिए कि जब भी कोई शैतान ऐसा नजर आए तो उसको वो तारा मारे, जिसको शाबे साकिब कहा जाता है, चमकता हुआ वो तारा मारे और उसको वहां से भगा दें। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, कहानत की यही हकीकत है कि वो जो उनकी कानों में बात पड़ती थी शयातीन की,
उसमें सोच बूझ मिलाकर काहिनों को बताते थे, कोई एक बात सच्ची भी हो जाती, कोई एक अंदाजा ठीक निकल आता, बाकी सब झूठ होता। वाफ इतना हा और इस आसमान की हमने हिफाजत की, हम इनको शैतान रजीम और शैतान मरदूस से। इल्ला अलबत्ता मन इस तरह का समा, इस तरह का माना चोरी छुपे कुछ चीज चोरी करना, इस तरह का समा जो समा सुनने के लिए कोई बात चोरी छुपी सुन ले, फअतबाऊ तो उसके पीछे करता है, अतबाऊ उसके पीछे आता है, शिहाब मुबीन, शिहाब का माना शोला, मुबीन रोशन चमकता हुआ शोला उसके पीछे आता है। वलर्द मददना हा जमीन को हमने दराज किया फैलाया, वो अलगई नाफी हा और उसमें हमने रख दिए हैं डाल दिए हैं रवासी है पहाड़ मजबूत जड़ों वाले पहाड़, वो अम्बत नाफी हा और जमीन में हमने उगाए हैं बिल्कुल निशे हर चीज मौजून तवाजुन के साथ, एक तवाजुन के साथ एक खास तवाजुन के साथ हमने जमीन में हर चीज उगाई है। वजालना लकुम और हमने बनाया है लकुम तुम्हारे फायदे के लिए फी हाय जमीन में माइश मईशत यानी रोजी के असबाब रिज के असबाब हमने तुम्हारे लिए पैदा किए हैं, वो मल्लस तुम लहू बिराजिकी वो मल्लस तुम और उनके लिए भी रोजी के असबाब पैदा किए हैं, लस तुम कि नहीं हो तुम लहू उसके लिए बिराजिकी रिज देने वाले। यानी बाज चीज़ें ऐसी हैं जिनके रोजी के असबाब इंसान इकट्ठे करता है, जैसे कोई पालतू जानवर पाल लेता है तो फिर उसको खाने पीने के लिए असबाब मुहैया करता है, लेकिन कायनात में बहुत सारी मखलूकात हैं जो अपनी रोजी के लिए असबाब खुद तलाश करती हैं, इंसान भी इकट्ठे करके नहीं देता। वइन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइन वइन ये नफी का है, वइन मिन शैइन कोई चीज़ नहीं इल्ला मगर इंदना हमारे पास खज़ाइन उसके खजाने मौजूद हैं, यानी हर चीज़ के खजाने हैं हमारे पास, वमा नुनज़िलुहु और हम नाजिल नहीं करते इल्ला मगर बिकदर मालूम एक मुअय्यन मकदार, यानी ऐसा नहीं है कि जब ज़मीन पर बारिश बरसनी बंद हो जाए तो अल्लाह के पास उस बारिश के ख़जाने ख़त्म हो जाते हैं, ऐसा नहीं, अल्लाह के पास हर चीज़ के ख़जाने हैं, अलबत्ता अल्लाह ताला अपनी हिकमत बसीरत के तहत एक मुतय्यन अंदाजे के मुताबिक वो चीज़ उतारते हैं। वह अरसलना रियाह और हम हवाएँ चलाते हैं, लवाक़िहा वो पानी से भरी हुई होती हैं जो बादलों को भर देती हैं, फ़अंज़लना फ़अंज़लना तो हम उतारते हैं मिन अस्समाई माअ आसमान से पानी, फ़अस्क़ैनाकुमूहु ये कई लफ़्ज़ हैं, फ़ा अलहदा है अस्क़ैना ये अलहदा है अस्क़ैना का माना हम सैराब करते हैं, ठीक है, कुम कुमूहु ये कुम ज़मीर है मफ़ऊल की, अस्क़ैनाकुम हम तुम्हें सैराब करते हैं, आगे फिर हु है तो कुम और हु के दरमियान बाउल आया गया, कुमूहु हम उस पानी के जरिए तुम्हें सैराब करते हैं, वमा अंतुम और तुम नहीं हो लहू उस पानी को भी ख़ाज़िनीन, खादिन का माना जमा करने वाले, यानी तुम्हारे बस में तो ये भी नहीं कि तुम उस पानी को जमा कर सको स्टोर कर सको, जितनी अल्लाह तौफीक दे देता तुम्हें तुम वही स्टोर कर सकते हो, यानी अगर इंसान बहुत बड़ा डैम भी बना ले अपने अंदाजे के मुताबिक, अल्लाह चाहे तो पानी इतना ज़्यादा भेज दे वो डैम में ना आए, डैम भी टूट जाए और बस्तियों की बस्तियाँ तबाह बर्बाद हो जाए। वही नाली हम ही हैं नही जो जिंदा करते हैं, वन उम्मीद और हम ही हैं जो मारते हैं, वनहनु और हम ही हैं अलवारिस जो वारिस हैं, वारिस का होता है जो पीछे रह जाता है, यानी कायनात सारी ख़त्म हो जाएगी और बस हम ही रह जाएंगे तो हम ही इस कायनात के वारिस होंगे, वलक़द अलिमना हम अच्छी तरह जानते हैं, अलमुस्तक़दिमीना मिनकुम उनको जो आगे निकल गए हैं यानी जो मर गए हैं जो पहले गुजर चुके, वलक़द अलिमना और हम अच्छी तरह जानते हैं, अलमुस्तअख़िरीन जो पीछे रह गए हैं जो बाद में आएंगे, वइन्ना रब्बका और बिलाशुबा आपका रब है, वह शुरू हो वो सबको जमा करेगा, हशर का माना जमा करना क़यामत के दिन वो सबको जमा करेगा, इन्नहू बेशक वही है हकीम जो भरपूर हिकमत रखता है, अलीम जिसका इल्म भी कामिल है। आपके सबक यहीं तक रखिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।